वेल दिस इज़ मेड माई फ्रेंड। और यहाँ पर एक स्पेशलिटी है ब्राउनी। तो ब्राउनी एप्पल पाई लेकर आया, ब्राउनी भी लेकर आएंगे। टेस्ट करने में बताते हैं कैसे क्या है। और ये मेरा दोस्त है, ये टेस्ट कर रहा है, पहले ये बताएंगे। और टेस्ट इतना तो नहीं है। यहाँ की स्पेशलिटी है, इसमें कुछ एप्पल स्टफिंग है, बहुत सही टेस्ट आ रहा है। काफ़ी फेमस बेकरी है। मैं इसको वैसे दिखा देता हूँ। टेस्ट पास टेस्ट